अस्सलाम वालेकुम। आप लोग सब ठीक है? मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मेरा नाम IQRA इकरा, मेरा साइन इकरा इंटरप्रेटर है। आज की वीडियो क्या आप सबको भी खांसी हो रही है तो प्लीज़ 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 इस वेदर में एहतियात करें। ठंडा पानी नहीं पिएं। कोशिश करें कि पानी नॉर्मल पिएं प्लीज़, वरना आप सबको भी और नज़ला शुरू हो जाएगा। ओके, थैंक यू। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।